कहानी छोटी चिड़िया का बड़ा काम। एक बार एक जंगल में आग लग गई। सभी जानवर डर कर भागने लगे। एक छोटी चिड़िया ने देखा कि आग को रोकने के लिए कोई कुछ नहीं कर रहा। वह नदी से अपनी चोंच में पानी भरकर लाने लगी और आग पर डालने लगी। हाथी ने हंसकर कहा, तुम्हारे छोटे से पानी से क्या होगा? चिड़िया ने जवाब दिया, मुझे पता है, लेकिन मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रही हूँ। उसकी मेहनत देखकर बाकी जानवरों ने भी मदद करना शुरू किया और आग बुझ गई।